वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारि वर्णो रघुवर विमल जसु जो दायक फल चारो। बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। सीता राम चरित अति पावन मधुर सरस अति मन भावन। पुनि पुनि के तनहु सुने सुनाए किए की प्यास बुझत न बुझाए। भरत प्रिय रामचंद्र के जय। उमापति महादेव के जय। पवन सुत हनुमान के जय। परम आदरणीय श्रोतागण, सादर नमन। आशा करता हूँ आप स्वस्थ एवं प्रसन्न मुद्रा में होंगे। आज आपके समक्ष प्रस्तुत है श्री रामचरितमानस बालकांड भाग 62, जिसमें वर्णित विषय है श्री राम कथा कामधेनु सम। पूर्व के प्रसंग में हमने देखा था मैया पार्वती ने प्रभु श्री राम के चरित्र का बखान करने के लिए भोलेनाथ से करबद्ध अनुरोध किया था, अनुनय विनय किया था। अब भगवान भोलेनाथ मैया की इस अविचल भक्ति को देखकर, प्रभु श्री राम के प्रति अगाध स्नेह प्रेम को देखकर श्री राम कथा का विस्तार से वर्णन प्रारंभ किया है। आइए चलते हैं प्रसंग की ओर। झूठे सत्य जाहि बिनु जाने जिमि भुजंग बिनु रजु पहिचाने। जहि जाने जग जाई हेराई जागे जथा सपन भ्रम जाए। भगवान भोलेनाथ ने कहा, जिसके बिना जाने झूठ भी सत्य मालूम होता है, जैसे बिना पहचाने रस्सी में सांप का भ्रम हो जाता है, और जिसके जान लेने पर जगत का उसी तरह लोप हो जाता है, जैसे जागने पर स्वप्न का भ्रम जाता रहता है।
बंदों बार रूप सोई राम, सब सिद्धि सुलभ जपत जिसु नाम। मंगल भवन मंगल हारे, द्रवं सुदशरथ अजिर बिहारे। मैं उन्हीं श्री रामचंद्र जी के बाल रूप की वंदना करता हूँ। कहते हैं भगवान भोलेनाथ, जिनका नाम जपने से सब सिद्धियां सहज ही प्राप्त हो जाती हैं। मंगल के धाम, अमंगल के हरने वाले और श्री दशरथ जी के आंगन में खेलने वाले वे बाल रूप श्री रामचंद्र जी मुझ पर कृपा करें। करे प्रणाम राय मही त्रिपुरारे, हर से सुधाय समय गिराए उचाए रे। धन्य धन्य गिरे राजकुमार रे, तुम्हें समान नहीं को पुकार रे। त्रिपुरासुर का वध करने वाले शिव जी श्री रामचंद्र जी को प्रणाम करके आनंद में भरकर अमृत के समान वाणी बोले, हे गिरिराज कुमारी पार्वती, तुम धन्य हो, तुम्हारे समान कोई उपकारी नहीं है। पूछे हूँ रघुपति कथा प्रसंगा, सकल लोक जग पावन गंगा। तुम्हें रघुवीर चरण अनुरागे, किन्हें हूँ प्रश्न जगत हित लागे। जो तुमने श्री रघुनाथ जी की कथा का प्रसंग पूछा है, जो कथा समस्त लोगों के लिए जगत को पवित्र करने वाली गंगा जी के समान है, तुमने जगत के कल्याण के लिए ही प्रश्न पूछे हैं। तुम श्री रघुनाथ जी के चरणों में प्रेम रखने वाली हो। राम कथा ते पार्वती, सपने हो तब मन माहे। शोक मोह संदेह भ्रम मन विचार कछु नाहि। हे पार्वती, मेरे विचार में तो श्री राम जी की कृपा से तुम्हारे मन में स्वप्न में भी शोक मोह संदेह और भ्रम कुछ भी नहीं है। तदपि शंकाय कीन्हु सोई, कहते सुनते सब करहित होई। जिन हरि कथा सुनी नहीं काना, श्रवण रंध्र भवन समाना। फिर भी तुमने इसीलिए वही पुरानी शंका की है कि इस प्रसंग के कहने सुनने से सबका कल्याण होगा। जिन्होंने अपने कानों से भगवान की कथा नहीं सुनी, उनके कानों के छिद्र सांप के बिल के समान हैं। नयननि संत रस नहीं देखाए, लोचन मोर पंख कर लेखाए। ते सिर कटो तुम बरिस
जेन नमत हरि गुण पद मूला। जिन्होंने अपने नेत्रों से संतों के दर्शन नहीं किए, उनके वे नेत्र मोर के पंखों पर दिखने वाली नकली आंखों की गिनती में हैं। वे सिर कड़बी तुम्बी के समान हैं, जो श्री हरि और गुरु के चरण तल पर नहीं झुकते। जिन्हें हरि भगै तेरे दय नहीं आनी, जीवत सब समान ते प्राणी। जो नहीं करे राम गुण गाना, जी है सुदा दूर जी है समाना। जिन्होंने भगवान की भक्ति को अपने हृदय में स्थान नहीं दिया, वे प्राणी जीते हुए ही मुर्दे के समान हैं। जो जीभ श्री रामचंद्र जी के गुणों का गान नहीं करती, वह मेढक की जीभ के समान है। कुली से कठोरनी थुरे सोई छायती, सुनी हरि चरित न जो हर्षायती। गिरे जाय सुनहु राम कैली लाय, सुरहित दनुज भी मोहन से लाय। वह हृदय वज्र के समान कड़ा और निष्ठुर है, जो भगवान के चरित्र सुनकर हर्षित नहीं होता। हे पार्वती, श्री रामचंद्र जी की लीला सुनो। यह देवताओं का कल्याण करने वाली और दैत्यों को विशेष रूप से मोहित करने वाली है। राम कथा सुरधेनु सम, सेवत सब सुखदानी। सत समाज सुरलोक सब, कौन सुने अस जानी। श्री रामचंद्र जी की कथा कामधेनु के समान सेवा करने से सब सुखों को देने वाली है, और सत्पुरुषों के समाज ही सब देवताओं के लोक हैं। ऐसा जानकर इसे कौन न सुनेगा। आदरणीय श्रोतागण, आज्ञा दें इसी प्रसंग के साथ। मिलेंगे पुनः एक नए प्रसंग के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद एवं आभार। जय श्री राम।